और मनुष्य तीनों बहुत कुछ थे। और परमेश्वर का वचन इस प्रकार कहता है, पशुओं से तू पूछ और वे तुझे सिखाएंगे, और आकाश के पक्षियों से और वे तुझे बताएंगे। पृथ्वी पर ध्यान दे, तब उससे तुझे शिक्षा मिलेगी, और समुद्र की मछलियों भी तुझे वर्णन करेंगे। कौन एक बात को नहीं जानता कि यहोवा ही ने अपने हाथ से इस संसार को बनाया है। उसके हाथ में ही एक जीवधारी का प्राण और एक देहधारी मनुष्य की आत्मा भी रहती है। लेकिन उसके कुछ ही चैप्टर्स के बाद परमेश्वर का वचन इस प्रकार कहता है, यिर्मयाह उसकी दूसरा अध्याय 7 की आयत में, और मैं तुमको इस उपजाऊ देश में ले आया कि उसका फल और उत्तम उपज खाओ, परंतु मेरे इस देश में आकर तुमने इसे अशुद्ध किया और मेरे इस निजभाव को घृणित कर दिया। परमेश्वर ने इस पृथ्वी को बहुत खूबसूरत बनाया। परमेश्वर से बना हुआ बहुत कुछ था, और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें दी गई, मनुष्य को दी गई। जेनेसिस 2:17 कहता है कि परमेश्वर ने आदम को इसलिए रखा कि वह आदम की वाटिका की देखभाल करे और उसे सींचे। लेकिन मनुष्य ने देखभाल करने की जगह और बहुत कुछ किया, जैसा आज दर्शाया गया कि पृथ्वी और मनुष्य साथ में कितने खुश थे। लेकिन फिर नॉलेज ऑफ ग्रीड आया, ज्ञान और लालच, और इंसान ने बड़ी बड़ी इमारतें खड़ी करनी शुरू कर दी अपने फायदे के लिए। हर चीज को इस्तेमाल किया, लेकिन वो ये भूल गया कि इन सब चीजों में पृथ्वी नष्ट होती जा रही है। जब हम जूलॉजी पढ़ते हैं तो अर्थ के 4 कंपोनेंट्स हैं। पहला हवा, पानी, लिविंग थिंग्स यानी कि हम लोग, और लैंड। और मनुष्य ने इन चारों चीजों को खराब करना शुरू किया। उसने हवा को दूषित किया, उसने लैंड का मिसयूज किया, उसने पानी को खराब किया, और उसने हर तरीके से पृथ्वी को नष्ट करना शुरू किया, क्योंकि वह ये भूल गया कि परमेश्वर ने उसको बनाया था इसका ध्यान रखने के लिए। आज हमारा आखिरी दिन है, और हम आपको ये मैसेज देना चाहते हैं, और हम आपको ये बताना चाहते हैं, और हम आपसे ये सहयोग चाहते हैं कि जिस काम को हमें दिया गया है हम उसे पूरा करें, और हम प्रण लें कि हम अब पृथ्वी को बचाने के लिए कुछ करेंगे। हम छोटी छोटी कोशिशें करेंगे, जैसे कि जो हम कर सकते हैं, पानी को बचाना, कूड़े को सही जगह पे फेंकना, प्लास्टिक का कम इस्तेमाल करना, जो हम सब जानते हैं, मुझे बताने की भी जरूरत नहीं है। लेकिन वो सब इसलिए करेंगे क्योंकि परमेश्वर ने हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है। आइए आज हम एक प्रण लें, एक दूसरे की सहायता करें। क्या हम प्रण लेंगे? Save Earth, save